दोस्तों, सेहत के लिए हंसना बहुत ज़रूरी होता है। तो हम आपको हंसाने के लिए एक से एक नए नए मज़ेदार चुटकुले लेकर आए हैं। पति अपनी पत्नी का हाथ अपने हाथ में लिए बाजार में घूम रहा था। तभी उसका एक दोस्त उसे मिला और बोला, यार इतने साल हो गए तेरी शादी हुए, लेकिन आज भी अपनी पत्नी के प्रति तेरा प्रेम देखकर दिल खुश हो गया। पति, ऐसा कुछ नहीं है यार, इसका हाथ छोड़ते ही ये किसी दुकान में घुस जाती है। नई नई शादी हुई, पति सुबह सुबह अपनी सोई हुई पत्नी पर पानी डाल देता है। पत्नी नींद में से उठती हुई गुस्से में, पानी क्यों डाला? पति, तेरे बाप ने बोला था कि दामाद जी मेरी बेटी को फूल की कली है, उसे मुरझाने मत देना, इसीलिए। बहू बरामदे में बैठे ससुर के पास खाली चाय का कप लेने गई, तो कप लेने के लिए जैसी ही झुकी तो फाद निकल गया। बहू शर्म के मारे बिना कप उठाए वापस जाने लगी। ससुर ने आवाज लगाई, बहू यहाँ कुछ काम था कि सिर्फ फादने आई थी? पत्नी ने मायके से पति को फोन किया, कैसे हो? पति, ठीक हूँ। पत्नी, मेरी याद आती है तब क्या करते हो? पति, तुम्हारी पसंदीदा आइसक्रीम केसर पिस्ता खा लेता हूँ या अमूल नट्स खा लेता हूँ, और मेरी याद आने पर तुम क्या करती हो? पत्नी, मैं भी रॉयल स्टेक का क्वार्टर और 3 सिगरेट पीकर एक रजनीगंधा खा लेती हूँ। पति बेहोश। पत्नी, हेलो, कहाँ हो? पति, याद है पिछली दीपावली पर हम एक ज्वेलरी की दुकान में गए थे, जहाँ तुम्हें एक हार पसंद भी आ गया था? पत्नी, हाँ याद आया। पति, और उस समय मेरे पास पैसे नहीं थे? पत्नी खुशी से, हाँ हाँ याद है। पति, और फिर मैंने कहा था कि ये हार एक दिन मैं तुम्हें लेके दूंगा? पत्नी, और ज़्यादा खुशी से, हाँ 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 बहुत अच्छी तरह से याद है। पति, तो बस उसी की बगल वाली दुकान में बाल कटवा रहा हूँ, थोड़ा लेट आऊँगा। जिस प्रकार वृक्ष अपने फल स्वयं नहीं खाते और नदियाँ अपना पानी स्वयं नहीं पीती, ठीक उसी प्रकार सरकारी कर्मचारी अपने खुद के बच्चे को सरकारी स्कूल में नहीं पढ़ाते, छनक्केगा पड़ोसी। एक बार एक फौजी की बीवी मायके जाने की जिद करती है। फौजी कहता है कि सुबह फौजी तरीके से बात करना। बीवी 8 बजे सुबह सावधान होकर बोलती है, जय हिंद श्रीमान, मैं एक माह के लिए मायके जाने की छुट्टी लेने आई हूँ, आज्ञा दे श्रीमान। फौजी, ठीक है, पर तुमने अपना चार्ज किसको दिया है? बीवी, रहने दो, मुझे नहीं जाना मायके भाईके।